ये चिल्ड्रन का रूम, बच्चों का। ये बेड है, स्लाइडिंग अलमारी है जिसको हम चला के दिखाएंगे। ऐसे चलती है। ये एक छोटा बेड है, यहाँ पे डेकोरेट किया है DMR6 से। और यहाँ पे एक हमारी वार्डरोब है स्लाइडिंग। और ये हमारा खजाना है, रोजी रोटी है, पूरे हमारा काम है।